मैं बोल रहा हूँ तुम्हें। फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल आरजी प्रैंक। अभी आप देखोगे तो मैं नई शक्ल हूँ। इससे पहले मैं आरडी प्रैंक में उन्होंने मेरे साथ प्रैंक किया था और मैं उनका वीडियोस देखने लगी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। उसके बाद उनके साथ वर्क करने के लिए मेरे को इंटरेस्ट आया और मैं उनके साथ अभी वर्क करने वाली हूँ। और आप अभी बहुत सारे वीडियोस, फन वीडियोस आप देख के एंजॉय करोगे। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करो। अरे तूने खुईड़ा कांड किया होगा। अरे दोस्ती का तेरा काम है। अरे दोस्ती का सही में तूने मारा ना, मैंने भी देखा, अब भी देखा मैंने। अरे इसने मारा। नहीं, मैं नहीं चिढ़ता है। मैं इसने मारा। ये सब तो शरीफ है। अरे दे दे जो चमक, देख मत। अरे मैं सही में बोल रहा कुछ नहीं यार। चाहेंगे जो नहीं नाचते उसको भी नचाएंगे।